माशाल्लाह जी, अली भाई को चाल मिल गया जी फॉल हुक पे। माशाल्लाह ये देखे कबूतर पहाड़ी पे बिल्कुल नोक पे मली है जी। माशाल्लाह फॉल हुक की गेम। अरे लाइव फॉल हुक चाल बनानी चाहिए सी था मैं देख मिल पाई माशाल्लाह। चुकी लस रहा आप माशाल्लाह जी, क्या बात अली, वेरी गुड। मुँह को थलू लगी है इसको, ये देखे जी फॉल हुक लगी है ये पीछे लेकिन चुके हमारे से दी है इको लगी है। ये देखें यहाँ से लगी है मेन जो जिस पे ये हुक हुआ है, और दूसरी हुक ये लगी हुई है। वेल डन अली। चलो जल्दी इसको आप निकालते हैं। अभी भी आया हूँ मैं, अली भैया के छिक मारे थे फॉल हुक, सॉरी फॉल हुक की है। कबूतर पहाड़ी का पानी बिल्कुल उतर गया है, और जो मछली है वो भी काफ़ी ज़्यादा हो रही है। किनारे पे मछली पड़ी हुई देखिए कितना मेरे सामने पड़ा है। बिल्कुल ये फॉल हुक लगी है, जैसा कि मछली बिल्कुल यहाँ पे साइड पे थी, बिल्कुल अली भाई ने साइड में मारी है हुक, बिल्कुल किनारे से ये हमें टच हुई है मली। सही लपर सा यहाँ सीधा खर्च। वेल डन जी, वेल डन, वेरी गुड। चले जी सुरती चेक करें मल्ली की, तकरीबन 1.5 kg 2 kg तक है। गुड हो गया।